ऑयल फ़िल्टर लगा दिया है। इसके बाद ऑयल चेंज करेंगे इसे फिट करने के बाद। और इधर ये ब्रेक शू जिसमें लगे थे तो ये भी चेंज करवा दिए हैं, क्योंकि एलॉय व्हील पे निशान आने लगे थे इससे। ऐसे तो अभी चल जाते थोड़े दिन, फिर भी सर्विस वाले भैया ने बोला भैया इन्हें चेंज करा लो। मैं ठीक है चलो कर लेते हैं। तो दोस्तों व्लॉग को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। देखिए दोस्तों कितना क्लीन कलर होता है ऑयल का, लेकिन जब ये गंदा हो जाता है और इंजन में यूज़ होता है तो देख लीजिए कितना इसका डार्क कलर हो जाता है, ये डस्टी हो जाता है। ये 1 लीटर वाला फिल कराया है मैंने, कैस्ट्रोल एक्टिव। तो दोस्तों मेरी प्लेटिना बाइक की सर्विस चल रही है, आप इस व्लॉग को लाइक करना प्लीज़। बस अभी ऑयल डलने के बाद इस पर कैप लगा दी जाएगी ये, ठीक है।